आज की इस वीडियो में हमारे पास है Redmi Note 4 मोबाइल फ़ोन, जिसका डिस्प्ले पूरी तरह से ब्रेक हो चुका है, जिसे आज हम चेंज करने वाले हैं। हमने एक नए LCD पैनल को परचेज़ कर लिया है, जिसे आप अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट से परचेज़ कर सकते हैं। हालांकि इसे मैंने लोकल मार्केट से परचेज़ करा है, आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। हमारे पास एक ट्वीज़र है तथा एक स्क्रू ड्राइवर है, जिसकी सहायता से आज हम इसे चेंज करेंगे। तो आइए देखते हैं कि किस तरह से इसे चेंज करना है।